objectives which we will cover in this session is they comprise of the composition of semen, normal sperm count as per the WHO, medical legal aspects of the stains, various methods, their collection procedure, how you determine the motility of the sperm, and the different chemical, physical, chemical, and the confirmatory and microscopic tests that are required to diagnose a stain which is of seminal origin. So before starting, what is the composition of the semen? This is most important. Why? Because as the test we are going to be discussing further, it all comprises of what we are diagnosing, what is the main composition, and how these composition will help us in the further macroscopy in the biochemical test. In humans, seminal fluid contains several components besides the spermatozoa. They are the proteolytic and the enzymes which includes fructose, which are the elements that are found in the seminal fluid required for the survival of the spermatozoa. And the medium it provides also these proteolytics and the other enzymes, they provide a medium for their survival, the duration of the time they survive, and the medium for them to swim. A semen consists of two compartments. One is the cellular compartment and another is the non-cellular compartment. The cellular compartment is the spermatozoa, and the non-cellular compartment is basically the seminal plasma, which includes two constituents. One is the spermine and another is the choline. These non-cellular compartments, the spermine, it originates from the prostate gland, and the choline, it originates from the seminal vesicles. So basically, jab ye do hame constituents pata chalte hain, they help us in some cases ye hame origin ke bare mein bata sakte hain ki prostatic gland se iski origin ho rahi hai ya ek So a composition, basically color is white and opalescent. pH is around 7.35 to 7.50. The sperm count basically 100 million per ml, and its components includes fructose, phosphorylcholine, ergothiamine, ascorbic acid, flamins, prostaglandins, spermine, citric acid, phospholipids, fibrinolysin. Fibrinolysin, basically the seminal fibrinolysin is basically जो seminal fluid की viscosity है उसको maintain रखती है. अगर ये breakdown हो जाए तो वो उसकी viscosity loss हो जाती है. Zinc, acid phosphatase, phosphates, bicarbonates and hyaluronidase. These are all the components. A sperm cell is basically divided into four parts, that is head, neck, midpiece and a tail. And every part has its importance. Head contains a nucleus, and nucleus ke andar basically jo chromosome hote hain wo 23 chromosomes hote hain, jo genetic material hota hai. It helps in the DNA. It contains a DNA. Uske alawa anteriorly jo hota hai wo acrosome hota hai. Acrosome is basically the anterior jo aspect, jo pointed aspect hota hai, it is that. And a cap like structure jiske andar it composed of Golgi apparatus, and this Golgi apparatus basically contains enzymes. These jo ectosome pe enzymes hote hain, they are the digestive enzymes. So whenever it helps in the penetration of the female eggs, so ectosome is one of the because it's important digestive proteolytic enzyme, it helps in penetration. उसके अलावा नेक होता है, नेक कंटेन्स में सेंट्रियोल्स होते हैं. सेंट्रियोल्स बेसिकली दीज आर आल्सो उसकी सर्वाइवल के लिए इम्पोर्टेंट होते हैं, बिकॉज दे हेल्प इन द डिवीजन ऑफ द जायगोट, जो जायगोटिक डिवीजन होते हैं उनमें हेल्प करते हैं.
अलावा मिड पीस होता है, इट हैज अ सेंट्रल फिलामेंटस कोर विद मेनी माइटोकॉन्ड्रियल स्पाइरल अराउंड इट, यूज्ड फॉर एटीपी प्रोडक्शन. तो जो एनर्जी एनवायरनमेंट होती है, उसकी जर्नी होती है फीमेल सर्विक्स में, उसको जो प्रोपेल करता है, उसकी एनर्जी प्रोडक्शन होती है, वो मिड पीस के अंदर होती है. एंड टेल इज बेसिकली लैशिंग मूवमेंट्स होती है, प्रोपेलिंग मूवमेंट्स फ्रॉम इट्स साइड्स की होती है, उसकी हेल्प करता है. अकॉर्डिंग टू द वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन दिस दीज दीज आर द वैल्यूज फॉर द नॉर्मस पर काम. व्हाई दे हैव जनरेटेड दिस वैल्यूज बिकॉज इन सम केसेस, इन सम केसेस आइदर इट्स अ सिविल केस और इन अ क्रिमिनल केस वेयर द डिटेक्शन ऑफ समाइनल स्ट्रेन इज नीडेड, तो एक आपके पास बेस लाइन वैल्यू होती है. उस वैल्यू से कोई भी चीज ऊपर होगी या जो भी चीज नीचे होगी या उसकी डिमार्केशन लाइन से होगी, तो हेल्प करती है इन एनी केस. अब जैसे टोटल स्पर्म काउंट इन इजैकुलेट इज अराउंड 39 to 928 million. द वॉल्यूम इज इन इजैकुलेट वॉल्यूम इज 1.5 to 7.6 ml. द स्पर्म कंसेंट्रेशन इन द इजैकुलेट इज 15 to 259 million per ml. जब हम मोर्टिलिटी की बात करते हैं तो देयर टू टर्म्स, प्रोग्रेसिव एंड नॉन प्रोग्रेसिव. अच्छा, इसमें इसको इट कैन बी इजीली एक्सप्लेन विद दिस पिक्चर कि जिसमें एक तो स्पर्म काउंट पता चल रहा है, नॉर्मल एंड लो स्पर्म काउंट पता चलता है कि आइदर इन केसेस ऑफ मेडिकल लीगल जो इम्पोर्टेंट्स होते हैं, स्टेरिलिटी के केसेस होते हैं, उनमें हेल्प करते हैं कि स्पर्म काउंट कितने लो थे, कम थे, फिर वो पेटर्निटी केसेस में हेल्पफुल होते हैं. इसी तरह स्पर्म मॉर्फोलॉजीज होती हैं. नॉर्मल स्पर्म मॉर्फोलॉजी में बात की तो उसके फोर पार्ट्स होते हैं, हेड है, नेक है, मिडिल पीस एंड टेल होती है. लेकिन कुछ एबनॉर्मल फॉर्म्स में ही होता है कि जिसमें हेड की कुछ डिफॉर्मिटीज हो या नेक मिसिंग हो या टेल मिसिंग हो, उसमें भी उनकी शेप की मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस होती हैं, तो इट कैन ऑल्सो हेल्प इन दोज सिविल एंड क्रिमिनल केसेस. इसी तरह नॉर्मल फॉरवर्ड प्रोग्रेशन. अच्छा, नॉर्मली जो प्रोग्रेसिव स्पर्म की प्रोग्रेस होती है वो सिंगल मूवमेंट में जो है वो प्रोपेल करता है. लेकिन जहाँ पे उसकी नॉर्मल मोटिलिटी यानी कि मूवमेंट उसकी हो जस्ट लाइक स्नेक मूवमेंट के वन राइट एंड लेफ्ट लाइक, तो वो दैट इज एबनॉर्मल की मोबिलिटी होती है. तो ये उसको प्रोग्रेसिव और नॉन प्रोग्रेसिव कहते हैं. प्रोग्रेसिव मीन्स इफ यू लुक एट द माइक्रोस्कोपिकली जब स्पर्म को एग्जामिन किया जाए तो वो फ्रॉम वन एंड टू अनदर वो पूरी पिक्चर में वो मूव करेगा, तो दैट इज द फॉरवर्ड प्रोग्रेसिव मूवमेंट्स मीन थ्रू आउट द मूवमेंट. लेकिन अगर वो इफ यू आर माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन में एक स्पर्म काउंट एक ही जगह पे उसकी प्रोग्रेस नहीं कर रहा बल्कि उसी एंगल में मूव हो रहा है, तो दैट इज ए नॉन प्रोग्रेसिव मूवमेंट होती है. तो अगर 40 to 81% जो है उसकी टोटल मोटिलिटी जो है उसकी बेस लाइन बनाएंगे. इसी तरह प्रोग्रेसिव मोटिलिटी है तो 37 to 75% है. फॉर्म मॉर्फोलॉजी है 4 to 48%. नाउ किस केसेस में ये इंपॉर्टेंस होता है, व्हाट इज द मेडिकल लीगल इंपॉर्टेंस ऑफ द एग्जामिनिंग अ सर्वाइवल स्टेन्स. एज वी डिस्कस प्रीवियसली सिविल एंड क्रिमिनल केसेस, इन केसेस ऑफ क्रिमिनल केसेस लाइक रेप एंड अटेम्प्टेड रेप, डिस्प्यूटेड पैटर्निटी, सिविल केसेस में सॉडमी, अननेचुरल ऑफेंसेस में लेजिटिमेसी, बेस्टियालिटी केसेस अननेचुरल ऑफेंस में, इन केसेस ऑफ आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन एज इन माय प्रीवियस लेक्चर ऑलरेडी टेल यू, आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन के केसेस में भी इम्पोर्टेंट होता है कि अगर यू हैव टू एग्जामिन अ स्टेन के जिसमें जहाँ पे पेटर्निटी, इसमें भी पेटर्निटी के केसेस आते हैं, इसमें भी जो अगर कोई काउंट लेस कम हो, मॉर्फोलॉजिकल चेंजेस हो, तो उसकी उसमें हेल्पफुल होती है. इन केसेस ऑफ अ मर्डर, इन केसेस ऑफ अ डाइवोर्स, कंपनसेशन ऑन ग्राउंड्स एक्विटेड, स्टरिलिटी एंड फेलियर ऑफ विजेक्टमी केसेस, इन केसेस वेयर एन इंडिविजुअल कम्स अप दैट ही हैज डन हिज विजेक्टमी एंड स्टिल अ पेटर्निटी केस अराइजेस, तो उसमें जो है इट्स इम्पोर्टेंट टू फॉर इवेल्युएशन. How do you collect a stain? Before proceeding with the examination of the stains, first we have to identify the source from which the stain has been collected. Either it's from the ground, either it's from the body, from the assailant or the victim, from the clothes. Grounds may be depend karta hai, from the soil, from the particles like stone particles, to depend karta hai ki source kahan se aap collect kar rahe hain.
अगर क्लोथिंग से कलेक्ट कर रहे हैं तो पोर्शन ऑफ क्लोथ विद द स्टोन इज कट ड्राइड एंड शेड एंड इट इज प्रिजर्व. आइडियली तो ये है कि जब पिक किया तो फुल क्लोथिंग को प्रिजर्व, लेकिन जब लैब इन्वेस्टिगेशन की जाती है तो जिस जहाँ पे पोर्शन क्वांटिटी ज्यादा है तो उस पोर्शन को जो कट करके प्रिजर्व किया जाता है, एयर ड्राई किया जाता है. इसी तरह अगर वजाइनल फ्लूड है तो फ्लूड फ्रॉम द वजाइना को पिप इट आउट करते हैं, वजाइनल वॉशिंग जो की जाती है उसी तरह उसकी उसकी कंसेंट्रेशन को जो फिर सेंट्रीफ्यूज किया जाता है. उसके अलावा भी स्टेराइल स्वॉब्स जो होते हैं वो उस पर स्मेयर्स प्रिपेयर किया जाते हैं डिफरेंट स्लाइड्स की. यू नो कि जब वजाइनल फ्लूड की जो स्वॉब्स जाते हैं वो ये पेरिनियल एक्स्ट्रा पेरिनियल अपर वजाइनल लोअर वजाइनल स्वॉब्स जो होते हैं वो. अगर ड्राइड स्टेन है फ्रॉम द बॉडी पार्ट्स या फ्रॉम द क्लोथिंग है तो उसमें स्वॉप को थोड़ा सा वेट किया जाता है, फिर उसके ऊपर एक वो किया एक स्वाइप करके और फिर उसको उसकी उसको सेव करते हैं या फिर उसी वक्त उसको उसकी स्लाइड पर उसको स्मेल को प्रिपेयर करके स्लाइड करते हैं. अगर मैटेड हेयर्स है तो उसको प्लग करते हैं या कट करके रिमूव करते हैं और फिर उसको प्रिजर्व किया जाता है, कंटेनर में रख लिया जाता है. अगर स्मूथ सरफेसेस को लिया गया है और वो अगर वेट या ड्राई है तो उसकी ड्राई होगी तो उसको स्क्रेप ऑफ करके उसको कंटेनर में प्रिजर्व कर लेंगे और अगर वेट होगा तो उसको भी आप आराम से उसी वगैरह स्लाइड प्रिपेयर कर लें या फिर स्वॉप्स कर सकते. सैंपल्स जो है वो कंटेनर्स में रखेंगे. वेट सैंपल को एयर ड्राई करना होगा, ज़रूरी नहीं है कि उसको किसी प्लास्टिक के कंटेनर में रखेंगे बिकॉज ऑफ उसमें एरोबिक कंडीशन हो, उसके अलावा उसको मीडियम मिले और उसकी ग्रोथ प्रोड्यूस हो जाए इस वजह से. एंड चेन ऑफ कस्टडी को मेंटेन करना जरूरी है. नाउ द मोटिलिटी ऑफ द स्पर्म्स. Motility of the sperm helps us in determining the time since the act has been done. Means epic time pe koi assault hua hai. It helps the motility of the sperm is the only indicator jo ki ye bata sakta hai ki time kitna guzra hai. So it all this motility depends upon the medium as well. Agar room temperature mein hai, normal room temperature hai, to full motile sperm motility persists for about 3 hours. 50% are motile by 8 hours. 8 hours se leke 12 hours tak jo uski 50 hours uski percentage hoti hai. And 10% by jitne time guzarta hai utna uski motility kam hoti hai. Then usko kyunki environment nahi mil raha hota wo air ki exposure hoti hai to fir wo immotile ho jata hai. Isi tarah in living persons intact sperms. Acha jab baat aati hai examination jo medically examination ki baat karte hain, agar koi case aisa hai sexual assault ka case hai तो उसमें इंटैक्ट स्पर्म मींस ऑल द पार्ट्स आर इंटैक्ट उसकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है. तो इसीलिए इसमें यूज किया गया है इंटैक्ट स्पर्म. इंटैक्ट स्पर्म्स मे बी फाउंड इन वजाइनल वॉशिंग्स अप टू 12 आवर्स आफ्टर क्विटस. मींस इफ द एक्ट हैज बीन परफॉर्मड एंड इफ द वजाइनल वॉशिंग हैज बीन डन एंड इफ इट इज एग्जामिन अंडर माइक्रोस्कोप एंड फुली मोटाइल स्पर्म्स आर देयर तो मींस टाइम इज अराउंड 12 आवर्स. Why sperm head can be detected up to 24 hours. फिर 24 hours, 12 hours, more than 12 hours पे जो है वो deteriorate होते हैं, यानी कि फिर head मिलेगा और tail जो होगी वो separate हो जाएगी. तो 24 hours में, more than 12 hours and up to 24 hours का time. इसी तरह अगर dead body मिलती है तो उसमें different body parts हैं कि जिसमें sperms जो होते हैं वो उनकी time length मिलती है. जैसे कि vagina में आप find up to 9 days in a vagina. अब हम जो 9 days की बात कर रहे हैं इसमें ये है कि जो ब्रेक जो मिलता है स्पर्म ब्रेक पार्ट्स मिलता है हेड देयर विल बी ओनली अ हेड और विल बी अ टेल या डिफॉर्मिटी मिलेगी तो दैट इज 9 days इन वजाइना. सर्विक्स अप टू 12 days इन सर्विक्स. यूट्रस में 15 days तक मिलते हैं एंड एनल रीजन पे 2 days तक होता है एंड ओरल माउथ कैविटी में 9 hours तक का टाइम है अनलेस अंटिल क्योंकि डेड बॉडी की बात हो रही है तो 9 hours है लेकिन अगर लिविंग में होगा तो उसमें सबसे कम टाइम जो होता है वो ओरल कैविटी में होता है क्योंकि उसमें वॉशिंग के चांसेस होते हैं तो अपना कोई माउथ. अच्छा इस पिक्चर में जैसे प्रोग्रेसिव स्पर्म है, प्रोग्रेसिव स्पर्म जो नजर आ रहे हैं कि मूवमेंट उनकी मूवमेंट एक तरीके से वो मूव कर रहे हैं और एक ही डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, यानी कि उनकी मोटिलिटी राइट लेफ्ट नहीं हो रही, एक स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहे हैं. तो दैट वाइज टर्म एज द प्रोग्रेसिव स्पर्म.
इसी तरह डेड स्पर्म जो सेकंड उसमें आ रहा है कि डेड स्पर्म उसमें ये एक ही जगह पे वो स्टैटिक है बिल्कुल, नॉन प्रोग्रेसिव में ये होता है कि वो अपनी ही जगह पे वो मूव तो कर रहा है पर उसकी जो मूवमेंट है वो डिफाइंड नहीं है, मतलब वो एक स्ट्रेट अपनी जगह से दूसरी जगह नहीं जाएगा, वो अपनी ही जगह पे उसकी मूवमेंट या सर्कुलर मिलेगी, तो दैट इज नॉन प्रोग्रेसिवली मोटाइल स्पर्म यार्ड होता है. नाउ वी स्टडी द एग्जामिनेशन ऑफ द समाइलसन फॉर एग्जामिनिंग एनी स्टेन्स एज इवन इफ वी आर डिस्कसिंग द एग्जामिनेशन ऑफ द ब्लड सेम तीन स्टेप्स होते हैं. First is the physical examination, then is the chemical examination, and finally is the microscopic examination, जो कि confirmatory test भी होता है. For evaluating a stain, इसमें जो एक एक इस picture में basically एक तरीके से एक इसका पूरा एक route बता दिया गया कि किस तरह आप evaluation करते हैं for examining a seminal stain in a case of a sexual assault. सबसे पहले स्क्रीनिंग आती है, स्क्रीनिंग में यू डू अ फिजिकल एग्जामिनेशन, फिजिकली नेकेड आई से एग्जामिन किया, उसके बाद उसमें यूवी लाइट से भी उसकी स्कैनिंग की, फिर उसमें प्रिजम्प्टिव टेस्ट होते हैं. जैसे प्रिजम्प्टिव टेस्ट मींस के जिसमें वो बता दें कि उसमें सेलुलर मार्कर्स ऑफ द सीमेन हैं या नॉन सेलुलर मार्कर्स ऑफ द सीमेन हैं कि नहीं, तो ये टेस्ट होते हैं जिसमें क्रिस्टल टेस्ट होता है या ब्रेंटमिन टेस्ट होते हैं या बाबेज टेस्ट होते हैं. जब हमारी स्क्रीनिंग टेस्ट बता पॉजिटिव आती है तो फिर हम कंफर्मेटरी टेस्ट की तरफ जाते हैं. कंफर्मेटरी टेस्ट में ये होता है कि अगर स्पर्मेटोजोआ हमने देखना है तो मोटाइल है, उसमें आप जो चीजें नोट करते हैं वो है मोटिलिटी एंड नॉन मोटिलिटी ऑफ द स्पर्म्स नोट करते हैं, एंड फिश एक टेस्ट होता है जिसका मतलब होता है फ्लोरेसेंस इन सीटू हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक्स होते हैं, जो कि एक बेसिकली स्पेसिफिक अगर कोई टेस्ट की बात की जाए तो वो कोई डीएनए टेस्ट हमें बता सकता है या साइटोजेनिक एनालिसिस ऑफ वाई क्रोमोसोम के थ्रू हमें डिटेक्ट करके बता देगा. नॉन सेलुलर मार्कर्स में जैसे नॉन सेलुलर मार्कर्स थे जो कि प्रोस्टेट ग्लैंड या सेमिनल वेसिकल से ओरिजिन हो रहे हैं तो वो उसमें एसिड फॉस्फेटेज टेस्ट होते हैं या प्रोस्टेट स्पेसिफिक ग्लाइकोप्रोटीन्स जो कि P30 होते हैं. उसके बाद जब ये आपके कंफर्मेटरी टेस्ट होते हैं फिर इंडिविजुअलाइजेशन होती है. इंडिविजुअलाइजेशन की मतलब होता है ये तो आपको कंफर्म हो गया कि ये स्टेन जो है वो डेट इज जो मिला ये समाइनल स्टेन है. अब आपने कनेक्ट करना है कि ये समाइनल स्टेन इसी विक्टिम या असेलेंट का है उससे मैच हो रहा है कि नहीं, तो उसमें आप सबसे इम्पोर्टेंट है ब्लड ग्रुपिंग करते हैं, डीएनए एनालिसिस करते हैं और एंजाइम टाइपिंग करते हैं जो कि फॉस्फोग्लूटामेज होता है या पेप्टिडेज होता है. आजकल जो है वो बेसिकली जो सॉरी ये होता है कि आप डीएनए डायरेक्ट डीएनए टेस्टिंग कर लेते हैं जो कि वो भी नहीं है लैब्स में, आप वो करते हैं अगर यहाँ पे ऐसा हो कि अवेलेबल ना हो तो फिर आप ब्लड ग्रुपिंग की तरफ भी चले जाते हैं. तो फिजिकल एग्जामिनेशन में अगर अगेन वही है कि अगर ड्राई समाइनल स्टेन है तो उसकी अपेयरेंस ग्रेश वाइट होती है, इरेगुलर मैप लाइक अपेयरेंस, एरिया जो भी वो अपेयर डिफरेंट अपेयरेंस होती है बाज अकात, क्योंकि नेकेड आई एग्जामिनेशन यू डोंट नो, आप मिस्टेक कर सकते हैं कि स्टार्ट्स लाइक स्टेन लाइक अपेयरेंस हो या स्पेट लाइक अपेयरेंस हो तो वहाँ मिस्टेक हो सकती है. लेकिन जब उसको यूवी लाइट के अंदर अल्ट्रावायलेट लाइट के एग्जामिन किया जाए तो वो ब्राइटिंग ब्राइटनेस नहीं था बल्कि एक फ्लोरेसेंस अपेयरेंस होता है कि जब उसको एग्जामिन किया जाएगा यूवी लाइट में तो ब्लूइश व्हाइट कलर का जब एरिया को एग्जामिन करें तो वो एक सर्कल सा अपीयरेंस आ जाती है जो कि आपको इट्स नॉट कंफर्मेटरी बट आपको ये बताया जा सकता है कि मे बी दिस स्टेन इज ऑफ एनी बायोलॉजिकल ओरिजिन की तरफ है, तो फिर उसके लिए आप फर्दर प्रोसीड करते हो. फिर अ फ्रेश स्टेन ऑन ए नॉन अब्सॉर्बेंट मटीरियल अपीयर्स ए ट्रांसलूसेंट, लेकिन फ्रेश अगर और अगर एज अ टाइम प्रोग्रेसेस तो वो अपना कलर चेंज करता है बिकॉज ऑफ द एनवायरनमेंट. जब यूवी लाइट की एग्जामिन की करते हैं तो दिस अब बात आती है स्पेसिफिक नहीं है, बेसिकली वो जो टिंच बना रहा होता है वो ब्लूइश फ्लोरेसेंस आ रही होती है, दैट इज बिकॉज ऑफ द कोलीन. कोलीन इज अ नॉन सेलुलर मार्कर ऑफ सीमेन दैट इज ओरिजिनेटिंग फ्रॉम द समाइलन वेसिकल्स, तो वन ऑफ द रीजन ये है कि हो सकता है, लेकिन फ्लोरेसेंस किसी और वजह से भी बॉडी आ सकते हैं जैसे कि सलाइवा में वो दे सकता है, पस सेल्स में दे सकता है, मिल्क है या सम फाइबर्स है या वाइटनर स्टेन्स है, तो ये इन कंडीशंस में से भी आ सकता है. फिर है प्रिजम्प्टिव टेस्ट. प्रिजम्प्टिव टेस्ट मींस बेस्ड ऑन एक तो आप कलर एग्जामिनेशन कर रहे हो एंड दे आर क्वालिटेटिव इन नेचर. अगर प्रिजम्प्टिव टेस्ट जो होते हैं
if they are positive, so then you proceed for the confirmatory test. But if the presumptive test negative ho jate hain, to phir confirmatory test ki bhi zarurat nahi hoti. Isme teen test hote hain. Number first is the fluorine test. A stain extract liya jata hai on a glass slide pe smear kiya jata hai, phir us pe the fluorine solution hota hai, which comprises of 8% of ye weight by volume hai, jisme aapne solvent aur solution ka mix hota hai. 8% ka matlab hai 8% of iodine in 100 ml of water, also 5% of potassium iodide in 100 ml of water. ये fluorine solution की composition होती है, उसके ऊपर drop put किया जाता है और फिर cover slip से cover up कर दिया जाता है. उसके बाद इसको जब microscope में examine किया जाएगा तो dark brown rhombic crystals आते हैं. These rhombic crystals they appear as a hemin, जो अगर crystals जो कि अगर under microscope देखा जाए उस तरह के cluster में appearance होते हैं. Basically ये clusters इसलिए होते हैं कि जो कोलीन जो नॉन सेलुलर मार्कर है फ्रॉम द समाइनल वेसिकल्स, ये उसकी उसकी और आयोडाइड जो की जब रिएक्शन होता है जिसकी वजह से ये रोम्बिक क्रिस्टल्स बनते हैं. अगर ये पॉजिटिव टेस्ट आ जाता है तो इट्स नॉट अ प्रूफ कि ये दिस इज अ समाइनल स्टेन, क्योंकि कोलीन जो है वो और बॉडी कॉन्स्टिट्यूएंट्स में भी मिलती है क्योंकि समाइनल वेसिकल्स से ओरिजिन है. लेकिन अगर नेगेटिव हो जाता है तो ये प्रूव कर देगा कि दिस इज नॉट अ सीमेंट, बट मे अगर इफ कोलीन कंटेंट इज लोअर. लेकिन बाद अगर ये फॉल्स पॉजिटिव नेगेटिव भी दे सकता है, क्योंकि अगर किसी की एग्जाम कोलीन कंटेंट ही उस स्टेन में कम हो तो उसमें भी वो नेगेटिव आ सकता है. लेकिन अगर पॉजिटिव होगा तो इसका प्रूफ नहीं है. फिर आप पॉजिटिव आ जाते हैं तो आप प्रूफ करते हो फॉर कन्फर्मेटरी टेस्ट. फिर है बार्बेरियस टेस्ट. तो फ्लोरेंस टेस्ट इज बेसिकली फॉर द कोलीन, जो कि समाइनल वेसिकल का नॉन सेलुलर मार्कर है उसको डिटेक्ट करता है. फिर है बार्बेरियस टेस्ट. बार्बेरियस टेस्ट में भी अगेन यू टेक अ स्मेयर ऑफ द सैंपल स्टेन, स्लाइडेड ऑन द स्लाइड एंड देन एक्वस सॉल्यूशन, जो बार्बेरियस टेस्ट का एक्वस सॉल्यूशन होता है उसका एक्सट्रैक्ट जो होगा स्लाइड पे ड्रॉप किया जाता है एंड देन कवर अप विद द स्लाइड कवर स्लिप एंड देन यू एग्जामिन इट. When you examine under the microscope, yellow needle shaped crystals appearance hoti hain. Now these yellow needle shaped crystals, they are because of these spermine picrate, because of the reaction of the spermine with the picric acid of the solution of the Barbarius, which is present in the Barbarius test, Barbarius region. Now these spermine, basically spermine kahan se aata hai, spermine is originates from the prostate gland. So jo ये आपको ये बता सकता है कि जो नॉन सेलुलर मार्कर है उसकी ओरिजिन कहाँ से हो रही है, ये प्रोस्टेट ग्लैंड से उसकी ओरिजिन हो रही है. तो रिएक्शन डिपेंड्स अपॉन द प्रेजेंस ऑफ, अब ये अगेन की बात आती है कि कितनी क्वांटिटी थी स्पर्मिन की इन द सिक्रीशन. दिस टेस्ट इज पॉजिटिव इवन विदाउट द प्रेजेंस ऑफ स्पर्मेटोज, जैसे क्योंकि नॉन सेलुलर मार्कर है ना, सेलुलर मार्कर तो नहीं है. अगर सेलुलर मार्कर होता तो सेलुलर इज फॉर द प्रेजेंस ऑफ स्पर्मेटोज. That's why अगर spermatozoa नहीं भी होगा तो हमें non cellular में बता देगा कि that's a semen. फिर है Brentamine fast blue test. अच्छा अब ये test जो है ये basically every sample के लिए की जाता है. हम ये नहीं इसमें detect करते कि एक के लिए हम वो कर लेते हैं या एक के लिए कर लेते हैं, ये सब के लिए कर रहे होते हैं. basically ये एक screening हो रही है, screening test हो रही है. Brentamine fast is the most common presumptive test for seminal acid phosphatase test के लिए जो ये presumptive test होता है, most commonly used होता है. Acid phosphatase basically इसकी जो activity है in human serum में इसकी 500 to 1000 times इसकी सबसे ज़्यादा होती as compared to any other body fluid. Now acid phosphatase जो है वो उसका origin सिर्फ from the प्रोस्टेट नहीं हो रहा, बल्कि इसका ओरिजिन जो है अदर बॉडी फ्लूइड से भी आता है, जैसे कि ये लिवर में भी होता है, ये स्प्लीन में भी होता है, ये बोन मैरो में भी होता है. इन केसेस ऑफ कोई कैंसर हो तो उसमें भी ये रेज आता है. तो अगेन वही बात आती है कि इट्स नॉट, तभी हम इसको प्रिजम्प्टिव टेस्ट कह रहे हैं. तो लेकिन ह्यूमन सीमेन में इसकी एक्टिविटी सबसे ज्यादा होती है.
एन एंजाइम सब्सट्रेट. अब इसका बेंटोमिन फास्फेट करते किस तरह के एंजाइम सब्सट्रेट है विच इज नोन एज द सोडियम नेफ्थाइल फॉस्फेट इज कन्वर्टेड टू सोडियम फॉस्फेट एंड नेफ्थॉल. अब जो एसिड फॉस्फेटेज एंजाइम है जब इसको एंजाइम सब्सट्रेट का मिक्स किया जाता है अंडर द एक्शन ऑफ जो आपका स्टेन है उसमें आप इन दोनों को रिएक्शन करवाते हैं तो जो जो उसका कलर है वो बेसिकली पर्पल कलर में अपेयर होता है जिसमें आपको बता देता है कि इट कंटेन्स द एसिड फॉस्फेटेज विच इज फ्रॉम द प्रोस्टेटिक ग्लैंड रीजन. इट कैन ऑल्सो प्रोड्यूस फॉस्फेट जैसे मैंने पहले बात की क्योंकि क्योंकि एसिड फॉस्फेटेज नॉट नेचुरली ये सिर्फ प्रोस्टेट ग्लैंड से है और अदर कंडीशन में भी आ सकता है जैसे कि वजाइनल सेक्रेशन में भी हो सकता है फीकल स्टेन्स में भी है ह्यूमन रेड सेल्स में भी है एनिमल्स में जो एप्स होते हैं उनमें भी ये कॉन्टेंट सबसे ज्यादा होती है बाजा का बैक्टीरिया कुछ प्लांट्स होते हैं उनमें भी होती है तो ऐसे कंडीशन में ये फॉल्स पॉजिटिव दे सकता है. ड्राइड एंड कोल्ड सामाइनल स्टेन. अच्छा दूसरी इसकी यूजेज है अगर तो ये हो जाए कि दिस इज अमन ओरिजिन स्टेन है दिस इज अमन तो इसकी सिग्निफिकेंस उस वक्त बढ़ती है कि जब इवन ऐसे केसेस में जबकि सैंपल जो जिसमें ओल्ड स्टेन है और जिसमें प्यूटिफेक्शन नहीं हुई है डिग्रेडेशन नहीं हुई तो उसमें लोग पॉजिटिव रिएक्शन दे सकते. अगर प्रिजम्प्टिव टेस्ट पॉजिटिव आ जाते हैं जो कि हमें ये बताते हैं स्क्रीनिंग टेस्ट के दिस इज दिस सैंपल इज ऑफ सामाइनल ओरिजिन फिर आप कंफर्मेटरी टेस्ट की तरफ आते हैं. कंफर्मेटरी टेस्ट इन्वॉल्व द सोलबलाइजेशन ऑफ द सैंपल्स फॉलोड बाय सेंट्रीफ्यूगिंग यानी कि आपने उस सैंपल को पिपेट आउट करना है उसके प्रेसिपिटेट और जो सेंट्रीफ्यूग के बाद जो फ्लूड होता है उसको आप एग्जामिन करते हैं और बेस लाइन पर जो सेल पैलेट होता है उनको देखते हैं. सेल पैलेट इज यूज टू डिटेक्ट द स्पर्मेटोजोआ फॉर डीएनए एनालिसिस वेयर एज द सुपरनेट इन्फ्लुएंस जो कि नॉन सेलुलर मार्कर्स होते हैं not detected for grouping or genetic profiling. Sometimes the sample is contaminated by other body fluids. अच्छा ऐसे भी केसेस होते हैं कि जिसमें फॉर एग्जाम्पल सेक्सुअल असॉल्ट का केस है लेकिन उसमें जो सैंपल रिसीव किया है उसमें कंटामिनेटेड है अदर बॉडी फ्लूड्स के साथ उसमें ब्लड भी है उसमें कोई और बॉडी अदर बॉडी सिक्रीशंस भी हैं तो फिर दे आर टेस्ट के जिसमें आप उनको रिमूव करते हैं और सिर्फ स्माइल टेस्ट को डिटेक्ट करते हैं. वी डिस्कस इट फर्दर. जो कॉमनली जो यूज हमारी लैब्स में यूज होता है फॉर कंफर्मेशन ऑफ स्पर्मेटोजोआ इंटैक्ट स्पर्मेटोजोआ इसमें क्रिसमस ट्री स्टेन होता है कि जिसमें हेमाटोक्सिलिन और यूजिन स्टेन होता है सिंपली आपने उस स्टेन को स्लाइड के ऊपर रखना होता है put a one drop and then you can examine under a microscope. तो ये पिक्चर में जैसे नजर आ रहा है इस तरह का स्टेन आता है कि जिसमें ब्लूइश एंड पर्पल एंड समटाइम ग्रीनिश जो होता है क्रिसमस ट्री जैसे नहीं होती रेड एंड ग्रीन उस तरह की टेल पे जो ग्रीन हेड जो होगा वो ग्रीन होगा टेल जो होगा पिंक कलर का उसके पेरेंट्स होते हैं जो कि वन इंटैक्ट मोटाइल स्पर्मेटोजोआ जो होता है वो इट्स अ डेफिनेटिव जो होता है वो किसी कोई एक्ट सेक्सुअल असॉल्ट हुआ है उसके लिए दिस इज इनफ. फिर है माइक्रोस्कोपी अ स्मॉल पीस स्टेन फाइबर फाइबर अगर क्लोथिंग से स्टेन रिमूव किया उसको 1% HCl के साथ डिप मॉइस्चर करके फिर ग्लास स्लाइड पे फॉर 1.5 आवर के बाद उसको स्टेन करके फिर फ्रेश स्लाइड को जो है वो उसको प्रिपेयर किया जाता है. अब वो टाइमिंग क्या है स्टेन की अगर वो फ्रेश है तो ठीक है उसमें ओल्ड जो है वो 2 to 4 hours को भी वो ओल्ड कहते हैं क्योंकि वो फिर ड्राई हो जाता है और वो स्टार्ची टाइप पेरेंट्स होती है. स्लाइड्स को स्टेन किया जाता है विद हीमोटॉक्सिलिन 2 to 5 minutes के लिए फिर इरोजन फॉर 3 minutes के लिए एंड देन मिथाइलिन ब्लू फॉर 15 to 30 minutes and then again use it for 2 minutes and then you have to wait and when you examine under microscope to uski appearance is tarah hoti hai ki 1/3 of the head and tail takes eosin and stain with deep red or pink while the interior half and 2/3 takes a slightly faint basic blue stain or sometimes a green stain to wo aapko jaisa humne christmas tree scene ki baat ki hai. तो ह्यूमन स्पर्मेटोजोआ का साइज है 55 µ लेंथ होते हैं उसकी डायमेंशन को नोट किया जाता है उसमें मोटाइल अब इसी पिक्चर में देख सकते हैं मोटाइल एक जगह क्लस्टर्स में एक जगह क्लस्टर में नहीं तो मोटाइल और मोटाइल को लेबल किया जाता है
और जितना ओल्डर स्टेन होता है उसमें चांसेस ये हो सकते हैं कि इंटैक्ट स्पर्म आपको ना मिले क्योंकि वो डिग्रेड हो जाता है सैंपल. नॉन सेलुलर मार्कर्स के लिए स्पेसिफिक और यूनिक मार्कर्स जो स्पेसिफाइड होते हैं एज वी हैव डिस्कस्ड, जो हमने स्क्रीनिंग टेस्ट में किए थे वो नॉन सेलुलर होते हैं. लेकिन अगर हम कन्फर्मेटरी टेस्ट के लिए आते हैं तो नॉन सेलुलर मार्कर्स में हमारे दो टेस्ट होते हैं, एक है एसिड फॉस्फेटेज टेस्ट एंड द प्रोस्टेट स्पेसिफिक ग्लाइकोप्रोटीन. अब इन दोनों की इम्पोर्टेंस नॉन सेलुलर मार्कर्स में ये है कि इवन ये जो होते हैं ये इन केस द इंडिविजुअल सफरिंग फ्रॉम एजोस्पर्मिया और एस्पर्मिया एंड इवन इंडिविजुअल हु आर विजिक्टिमाइज्ड अर्लियर, उनमें भी जो ये जो टेस्ट जो है ये कंक्लूसिव होते हैं. क्यों? क्योंकि हमने नॉन सेलुलर मार्कर्स देख रहे हैं, हम सेलुलर मार्कर्स नहीं देख रहे ऐसे इंडिविजुअल्स. तो एसिड फॉस्फेटेज ये बेसिकली एक क्वांटिटेटिव टेस्ट होता है. एज वी हैव डिस्कस्ड ह्यूमंस में जो होती है क्वांटिटी हाई होती है, जिसमें अनडाइल्यूटेड अगर हम देखें सैंपल को तो 340-360 बर्डेंस की यूनिट्स होता है. दो तरीके से आप इसको एग्जामिन कर सकते हैं कि आपने आइसोएंजाइम्स जो है वो उनको डिटेक्ट करने हैं. एसिड फॉस्फेटेज बेसिकली आइसोएंजाइम, तो उसको आपने जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करते हैं. जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस करने से पहले उसको फिर स्टेनिंग की जाती है उस सैंपल को विद मिथाइल अम्बलफाइल फॉस्फेट के साथ. जब उसको स्टेन किया जाता है तो वो आपको डिस्टिंग्विश जो है वो एसिड फॉस्फेटेज उनकी इलेक्ट्रोफोरेसिस से वो सेपरेट कर देगा फॉर द एंजाइम अदर इट इज प्रेजेंट और नॉट. दूसरा ये हो सकता है कि अगर जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस नहीं है तो स्टैम्पल टेक्निक ये है कि जैसे पिक्चर में आप नजर आ रहा है कि एक स्टेन है उस पर एक गोल्ड ब्लॉट पेपर होता है. ब्लॉट पेपर जो है पुट रिएजेंट ऑफ एसिड फॉस्फेटेज जो रिएक्शन रिएजेंट होता है दैट इज दी जो स्टेनिंग है अम्बलिफ्रल फॉस्फेटेज या मिथाइल अम्बलिफ्रल फॉस्फेटेज बेसिकली ये इसको स्टेन जो जो ब्लॉट है उस पर स्प्रे करना होता है देन वेट एंड देन पुट दैट ब्लॉट पेपर ऑन द स्टेन. अब जो ऊपर रिएक्शन उसमें नजर आ रहा है कि उसमें आपको ब्लूइश पर्पल स्टेन दे देगा लेकिन जो बॉटम ब्लॉट होगा उसमें नहीं आएगा. तो ये कंफर्म हो जाता है कि एक पे आपने रिएक्शन ऐड किया है और बॉटम ब्लॉट पे जो है वो नहीं किया तो उसमें कोई रिएक्शन नहीं आता. प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन जो ग्लाइकोप्रोटीन्स जो हैं जो कि प्रोस्टेट से ओरिजिन हो रही हैं सामानी प्लाज्मा मेल यूरिन में होते हैं ब्लड में होते हैं ये फीमेल बॉडी टिश्यूज में नहीं होते. तो ये इसकी एक तो ये एक सिग्निफिकेंस इंपॉर्टेंट है. ग्लाइकोप्रोटीन सैंपल रिलायबली आइडेंटिफाइज सीमेन रिगार्डलेस ऑफ वेदर एसिड फॉस्फेटेज इज एलिवेटेड और स्पर्मेटोज़ोआ आर डिटेक्टेड. ये आपको वैसे ही पता क्योंकि इसकी ओरिजिन जो है वो प्रोस्टेटिक ग्लैंड से होती है. इट डिटरमाइंस सीरोलॉजी यूजिंग दी अच्छा ये एक तो एज कम्पेयर टू अदर टेक्निक. अब इसकी जो है सैम्पल टाइम एक शॉर्ट हो गया कि यू कैन एंटी सीरम से भी डिटेक्ट कर सकते हैं. दूसरा जो है स्ट्रिप टेस्ट नॉर्मली जो प्रेगनेंसी वगैरह के लिए करते हैं या कार्डिक मार्कर्स के लिए करते हैं अब ये इसकी जो है वो स्ट्रिप टेस्ट भी होता है. इजीली यू कैन डू टेक द ब्लड सैंपल एंड यू कैन डिटेक्ट इट. एक ब्लड सैंपल से भी कर सकते हैं और दूसरा स्माइल सैंपल से भी जो आप कलेक्ट उससे भी आप इसको डिटेक्ट कर सकते हैं. सो नॉर्मल रेंज होती है 200 to 400 ग्राम पर एम एल होती है और अगर डिटेक्टेबल 27 hours तक होती है तो अच्छा. दूसरी इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि अगर 27 आवर्स अगर गुजर गए तो उसमें भी ये डिटेक्ट हो जाता है लेकिन एसिड फॉस्फेटेज जो है वो 14 आवर्स तक का उसका टाइम है कि जिसमें वो डिटेक्ट करके बता सकता है. अच्छा दूसरा ये दूसरी इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि इवन मोर देन 10 इयर्स भी हो जाते हैं तो उसमें भी ये डिटेक्ट कर लेता है कि प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन है कि नहीं ऐसे स्टेन्स. अच्छा अगर आपके पास स्टेन हुआ उसमें आप कैसे आइडेंटिफाई एज अ मेल ओरिजिन और ह्यूमन ओरिजिन और एनिमल ओरिजिन. तो इसी तरह इसमें भी जैसे ब्लड में किया था इसमें भी प्रेसिपिटेंट टेस्ट होता है. प्रेसिपिटेंट टेस्ट में यू फॉर स्पीशीज ओरिजिन आप वो उसके थ्रू कर सकते हैं. प्रेसिपिटेंट रिएक्शन होता है कि जिसमें एक सुपरडेंट फ्लूइड बनता है एग्लूटिनेशन होती है. दूसरा है फाइनली हम माइक्रोस्कोपी टेस्ट कर सकते हैं जिसमें क्रिसमस ट्री स्ट्रेन था जो कि आपको ह्यूमन स्पर्म है कि एनिमल ओरिजिन है वो आपको डिटेक्ट कर दे सिंपल एज दैट.
ब्लड ग्रुपिंग हो सकती है, ब्लड ग्रुपिंग तो समाइल स्टेन से उन ग्रुपिंग जो थे उन लोगों में हो सकती है जो हो सकता है जिनका सिक्रीटर स्टेटस हो। सिक्रीटर स्टेटस में कुछ पॉपुलेशन 20% पॉपुलेशन ऐसी होती है कि जिनकी एंटीजन जो होते हैं उनकी बॉडी फ्लूड्स में होते हैं ब्लड के अलावा भी, तो आप उसके थ्रू भी उनकी ब्लड ग्रुपिंग कर सकते हैं। जैसे सेक्सुअल असॉल्ट केसेस होते हैं उसमें आपने रिक्वायर्स द कंपैरिजन ऑफ ब्लड ग्रुप सब्सटेंस रिकवर्ड इन द एविडेंस मटीरियल टू दैट ऑफ द विक्टिम, अगर आपने उसको क्रॉस करना है मैच करने के लिए तो आप उसको भी यूज कर सकते हैं। फिर ये है कि दिस इज ए ट्रेडिशनल, एक चीप और फास्ट और यूनिवर्सली हर लैब में हमारे पास अवेलेबल होता है, इतना उसमें फाइनेंशियल बर्डन भी नहीं पड़ता, तो इट्स इजीली डन। फिर है आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन इंपॉर्टेंट है, जब मैं फाइनली बात की कि जब आप कंफर्मेशन कर लेते हो कि दैट इज अ सीमेन ऑफ अ ह्यूमन, फिर आप आइडेंटिफाई करते हो कि ये किससे मिल रहा है, ओरिजिन क्या है सीमेन का, किससे किस इंडिविजुअलिटी पता चलेगी, विक्टिम का है असेलेंट का है, और या कोई तीन लोग इन्वॉल्व थे या चार लोग इन्वॉल्व, तो फिर आप उसकी डीएनए कर सकते। डीएनए जो है वो उसके जो न्यूक्लियर हेड है उससे अगेन वो बात है, डीएनए अगर सैंपल फ्रेश होगा तो इजीली हो सकता है, अगर जितना सैंपल ओल्ड और डिग्रेडेड होता है उसमें डीएनए उतने ही चांसेस भी होते हैं कि उसकी फाइंडिंग्स जो है वो नहीं मिलेंगी। थैंक यू वेरी मच। दिस कैन बी स्टडी फ्रॉम योर बुक कंपारिक, वैसे तो हर बुक में ही अवेलेबल।